हेलो फ्रेंड्स, नासाइल पीसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रसन्नजीत और आज हम लोग बात करेंगे आसूस का एक नया कीबोर्ड टॉप गेमिंग K3। ये आपका मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसका जो स्विच है 8GB मैकेनिकल स्विच है। चलिए इस वीडियो में हम लोग इस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करते हैं। आसूस टॉप गेमिंग K3 मैकेनिकल कीबोर्ड। चलिए पहले हम लोग इस कीबोर्ड का बाहर का जो बॉक्स के बहुत सारे फीचर्स मेंशन है वो पहले एक बार चेक करेंगे। फ्रंट में देखिए आपका कीबोर्ड का बिल्कुल एक बड़ा सा इमेज है। यहाँ पे आपका टॉप लोगो मेंशन है, यानी इसका टॉप सीरीज के साथ जो भी आपका माउस है, आपका कैबिनेट है, आपका मदरबोर्ड है, सबके साथ ये बिल्कुल सेम लुक्स आएगा। और एक देखिए यहाँ पे मेंशन है 8GB रेड। इसका दो वेरिएशन आता है, आपका 8GB रेड जो साइलेंट की है और एक ब्लू जिसमें आपका टैक्टिकल फील होगा, टैक्टिकल एक आपका साउंड आएगा। और इसमें देखिए ये आपका लिनियर की भी आता है और इसका जो फुल क्वालिटी कीबोर्ड है। और इसका बैक साइड में देखिए बहुत सारे फीचर्स मेंशन है। पहले देखिए ये जो कीबोर्ड है आपका मैकेनिकल 8GB स्विचेस है, यानी इसका जो स्विच है ये आपका 8GB लाइट ग्लो होगा और ये 8GB लाइट आपका ऑरा सिंक के साथ बिल्कुल कंपेटेबल है। नेक्स्ट देखिए इसका जो कीबोर्ड है ये आपका ऑन द फ्लाई मैक्रो एंड कॉम्बो मीडिया कीज है। तो ये आपका ऑन द फ्लाई आपका अगर कोई भी सेटिंग्स चेंज करना है सब कुछ इस कीबोर्ड में आप कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए मैग्नेटिक रिस्ट रेस्ट। इसका जो रिस्ट रेस्ट है बहुत बड़ा रिस्ट रेस्ट है, इसका मैग्नेटिक कनेक्टिविटी है, तो आप इसको अलग से यूज़ कर सकते हैं। आपका वो जब चाहे आपका को फिट करना है तो आप आसानी से इसको अटैच कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए इसका जो टॉप है ये आपका एल्यूमिनियम एलॉय आपका जो टॉप है, तो ये हार्ड रॉड सॉलिड है। इसकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो बहुत बढ़िया ड्यूरेबिलिटी हो जाएगा। और इसका और एक अच्छा फीचर्स है, ये आपका डस्ट और जो नॉर्मली जो आपका वाटर वगैरह गिर जाता है कीबोर्ड में तो उसके साथ ये प्रोटेक्टेड है। तो चलिए हम नेक्स्ट इस कीबोर्ड का भी अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका एक सारे जो की है इसका कैसे फीचर्स है एक बार 8GB कनेक्टिविटी के साथ पूरा चेक करेंगे। आसूस टॉप गेमिंग K3 कीबोर्ड। चलिए इस बॉक्स का भी ओपन करते हैं। क्या क्या एक्सेसरीज है, कैसा कीबोर्ड एक्चुअल में देखना है एक बार चेक कर लेते हैं। पहले इसके एक्सेसरीज कुछ आए वो पहले चेक करते हैं। ये देखिए हैंड का रिस्ट रेस्ट है। इसका थिकनेस देखिए काफ़ी बड़ा थिकनेस है, तो आपको रिस्ट बहुत ही अच्छा फील होगा। देखिए आपका मैनुअल है, आपका पैकेज कंटेंट है, आप इसमें चेक कर सकते हैं क्या क्या पैकेज के साथ आने वाला है। और कुछ एक्सेसरीज इसमें है नहीं। ये देखिए रिस्ट रेस्ट है और इसका देखिए रबर पैड है, तो ये आपका स्लिप नहीं होगा, आपका फिक्स्ड हो जाएगा। और यहाँ पे आपका टॉप गेमिंग मेंशन है। कीबोर्ड का वेट काफ़ी ज़्यादा है और केबल का क्वालिटी भी बहुत बढ़िया क्वालिटी है। इसमें देखिए दो केबल आया है। एक आपका USB पास थ्रू है। इस कीबोर्ड में अच्छा फीचर्स है वो USB पास थ्रू में मैं आपको अभी दिखाऊंगा। और एक आपका है कीबोर्ड के लिए, इसलिए आपका दो केबल USB पोर्ट आया है। देखिए कितना अच्छा लुक्स है इसका। और ये जो टॉप का जो आपका प्लेट है आपका एल्यूमिनियम प्लेट है। और ये जो आपको की है ये आपका रेड की है, तो ये आपका बिल्कुल साइलेंट की है। आप देखिए इसका आपका जो टैक्टिकल जो एक साउंड आता है जो ब्लू की में वो आपका इसमें नहीं है। और यहाँ पे फ्रंट पे देखिए आपके यहाँ पे एक USB पास थ्रू आ रहा है। तो अब अगर आपको कोई पेन ड्राइव लगाना है या आपको कोई मोबाइल डिवाइस लगाना है, मोबाइल को चार्ज करना है, सब कुछ आप इस पास थ्रू से कर सकते हैं। आपका जो मेन कैबिनेट है, कैबिनेट का पीछे जाना नहीं पड़ेगा। और ये आपका फुल साइज आपका कीबोर्ड है। और यहाँ पे देखिए जो मीडिया की है आपको जैसे प्ले पॉज बटन है, आपका फॉरवर्ड बैकवर्ड म्यूट वॉल्यूम अप डाउन सारे मीडिया की इसमें अवेलेबल है, तो आपको फुल मीडिया की इसमें यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसका जो हैंड रिस्ट है जैसे मैं आपको बता रहा था ये आपको
देखिए मैग्नेटिक है, तो आपको इससे अलग से कोई फिट करने की जरूरत है, आप इसे पास में ले जाएंगे तो ऑटोमेटिकली फिट हो जाएगा। और हैंड रिस्ट आपका काफ़ी बड़ा है, आप आसानी से आप देखिए पूरा आपका रिस्ट इसमें आ जाएगा। और इसका 2 हिंज है, अगर आपको चाहिए तो इसका हाइट में यूज़ करना है तो आप इसका थोड़ा हाइट करके यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपके टॉप का लोगो मेंशन है और इससे आसूस टॉप गेमिंग आपका मेंशन है। चलिए इस कीबोर्ड का भी हम लोग ऑन करेंगे, इसका RGB लाइटिंग देखेंगे। ओरा सिंक के साथ और एक दो डिवाइस एक जो माउस है उसमें लगा के हम आपको दिखाएंगे कैसे ओरा सिंक इसके साथ सिंक हो जाता है। आसूस का टॉप गेमिंग K3 मैकेनिकल कीबोर्ड और उसके साथ देखिए आपका टॉप गेमिंग M3, ये भी एक माउस है टॉप सीरीज़ का। ये अभी दोनों एक साथ सिस्टम के साथ कनेक्टेड है और इसका जो RGB लाइटिंग है ये भी ग्लो हो रहा है। अब इस कीबोर्ड के जो लाइटनिंग सेटिंग्स है ये आपको कैसे चेंज करना है, और कीबोर्ड का अगर कोई की का कॉन्फ़िगरेशन चेंज करना है तो इस दोनों चीज़ के लिए आपको सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है, जो आसूस का आपका वेबसाइट से आसानी से मिल जाएगा, वह आर्मरी क्रिएट। तो ये पहले से हम लोगों ने इंस्टॉल करके रखा है आर्मरी क्रिएट। और यहाँ पे देखिए ये आपका जो डिवाइस है K3 टॉप गेमिंग और M3 आपको 2 दिख रहे हैं और एक 2 दिख रहे हैं। ROG ये हमारा जो सिस्टम अभी सब चल रहा है उसमें आपका ROG का एक कूलर लगा हुआ है, तो वो भी ओरा सिंक कंफर्टेबल है, इसलिए तीनों डिवाइस आपको एक साथ दिख रहा है। अगर आपको 2 डिवाइस को आपको लाइटनिंग सिंक करना है तो आपको 2 कीबोर्ड यहाँ पर जो प्रोडक्ट है इसको सिलेक्ट करके आपको ऑन करना है। तो उसके पहले मैं आपको जो मेन चीज़ है इस कीबोर्ड का कॉन्फ़िगरेशन वो कहाँ से सेट करना है वो पहले दिखा देता हूँ। आपके जो मैं डिवाइस सेटिंग्स है यहाँ पे देखिएगा पूरा डिवाइस दिख रहा है, यहाँ से आप मैक्रो सेट कर सकते हैं। अगर कोई इंडिविजुअल की सेट करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे देखिए पूरा एक एक करके की पे आप माउस ले जाइए तो आपको ऑप्शन मिलेगा। अब जैसे W है, F1 है, जैसे F2 है। इसका अगर कोई जो डिफ़ॉल्ट है, डिफ़ॉल्ट आपको चेंज करके कोई दूसरा आपको कुछ देना है, आप कीबोर्ड फंक्शन दे सकते हो, माउस फंक्शन दे सकते हो, या फिर मैक्रो जो पहले वाला जो मेनू था वहाँ पे आपने सेट करके रखा है तो मैक्रो यहाँ पे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो सारे की का यहाँ पे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, एक अच्छा फीचर्स है। अगर कीबोर्ड का कुछ अलग से लाइटनिंग आपको सेट करना है जो ओरा सिंक के साथ दूसरे डिवाइस के साथ कंफर्टेबल ना हो, अलग से आपको कुछ ग्लो करना है तो आप यहाँ से भी कलर सेट कर सकते हैं। और आपको आसूस का वेबसाइट में आप हमेशा के लिए जाने की ज़रूरत नहीं। अगर आपके बीच बीच में अगर आपको फार्मवेयर कुछ अपडेट आता है तो फार्मवेयर भी आप इस सॉफ्टवेयर से ही अपडेट कर सकते हो। तो बहुत सारे आसान तरीका अभी इस आर्मरी क्रिएट सॉफ्टवेयर को आपको मिल जाएगा। तो अभी नेक्स्ट जो चीज़ है हम पहले ऑल सिलेक्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ इसका लाइटनिंग से कैसे चेंज हो रहा है। देखिए ओरा सिंक में मैं गया स्टैटिक कलर दे दिया एक रेड, आप देख सकते हैं दोनों डिवाइस में एक साथ रेड कलर हो रहा है। इसके बाद मैंने दे दिया ब्रीथिंग, तो ये थोड़ा ब्रीथ करके आपका इफेक्ट आएगा। उसके बाद क्रोबिंग्स इफेक्ट, तो सारे इफेक्ट आपको एक साथ मिल जाएगा। उसके बाद कलर साइकिल है, रेनबो है, ये सारे इफेक्ट आप देखिए एक के बाद एक आप इसमें चेंज कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल आसान तरीके से आप इस आर्मरी क्रिएट सॉफ्टवेयर से इस पूरा डिवाइस को आप लाइटनिंग सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। प्लस आपका जो भी की कॉन्फ़िगरेशन चाहिए, जो भी आपका मैक्रो सेटिंग्स चाहिए, सब कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर से कर सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करता हूँ। तो अब ये सॉफ्टवेयर के जरिए आप आपका जो भी आपका गेम का सेटिंग्स है, गेम का सेटिंग इसमें डाल सकते हैं। आपका गेम खेलने के लिए भी आसान होगा, या फिर आपका कोई स्पेसिफिक काम हो, कोई फोटोशॉप का काम हो या फिर एडिटिंग का काम हो, उसके लिए भी अगर आपको कोई शॉर्टकट देना है तो इस सॉफ्टवेयर के जरिए आप इस कीबोर्ड में शॉर्टकट भी यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स, मुझे तो ये कीबोर्ड बहुत ही अच्छा लगा है। मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ सभी गेमर्स को ये कीबोर्ड का यूज़ कीजिए। इस कीबोर्ड का बेस्ट डील के लिए नीचे दिए लिंक पे विजिट कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। नया वीडियोस और अपडेट्स के लिए नेशनल पीसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस प्रोडक्ट के बारे में अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट्स पे जरूर लिखिए।